बाइक की सर्विस कराने। मेरी गाड़ी की इंजन खुली हुई थी, तो सर्विस सेंटर वालों ने बोला था 500 किलोमीटर तो गाड़ी की सर्विस होनी है। तो गाड़ी हमारी लगी हुई है वॉशिंग में, आ जाए सर्विस होती है। कुछ प्रॉब्लम्स हैं, आपको भी बताते हैं। ये कस्टमर वेटिंग लॉन्ज है और यहाँ आप कस्टमर बैठ सकते हैं अपना। वहाँ पर जॉब कार्ड बन रही है गाड़ी की। मेरी गाड़ी का गेट पास। दोस्तों बस आज के लिए इतना ही। आपको मिलते हैं कोई दूसरे ब्लॉग में। और मैंने जो क्लिप्स आपने देख ही लिए होंगे सारे क्लिप्स। बात ऐसी है कि एक वहाँ पर काफ़ी शोरगुल ज़्यादा था, इसीलिए प्रॉपरली मैं वीडियो नहीं बना सका। छोटे छोटे क्लिप बनाया हुआ हूँ आप सबके लिए, आप वीडियो देख सकते हैं। और अच्छे लगे तो आप मेरे वीडियो को लाइक कर सकते हैं, और अच्छा लगे तो शेयर कर सकते हैं। अगर और अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। और मेरी गाड़ी में प्रॉब्लम दूर नहीं हो रही है। आज मैं फिर गया, मेरी गाड़ी की इंजन खुली हुई थी और फिर गया, गाड़ी की सर्विस थी 500 किलोमीटर्स पे। तो इंजन से आवाज़ आ रही है मेरी गाड़ी में, और वो टीवीएस वाले सही नहीं कर पा रहे हैं। जब मैं उनको बस बताता हूँ कि आप ये सुनो, आवाज़ आ रही है, तो उनको लोग को सुनाई नहीं पड़ता है। जब मैं गाड़ी चलाता हूँ और 15, 20, 25 किलोमीटर तो इंजन से आवाज़ आने लगती है कड़कड़ाहट की। अब क्या करूं क्या ना करूं। टीवीएस वाले अगर आप देख रहे हैं तो मेरी कंप्लेन ज़रूर ले लीजिएगा। और मैं प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश ज़िले से हूं, और मेरा नियरेस्ट जो डीलरशिप है जहां से मैंने गाड़ी खरीदी हुई थी, सिद्धार्थ मोटर्स से खरीदी हुई थी। अगर कुछ हेल्प हो सके तो हेल्प कर दीजिएगा टीवीएस। बस दोस्तों, मिलता हूँ दूसरे वीडियो में। हैव ए स्वीट ड्रीम। कुछ कहूँ आपसे, जल्दी से यार 1000 करा दो आप लोग। आप लोग तो वो भी नहीं करा रहे हो। प्लीज 1000 कराए दो आप लोग। स्वीट ड्रीम।